नमस्कार। तो स्वागत करता हूं अपने नए से ब्लॉग में। अभी जो आप आसाम की हालत देख रहे हैं, बाढ़ से पीड़ित आसाम, एक साइड पूरा बहुत से जानवर, बहुत से लोग उससे प्रभावित हुए। इस प्रक्रिया में जो भी हमारे बड़े यूट्यूबर और इन्फ्लुएंसर और एनजीओ जो सामने आए उनकी मदद करने के लिए, मैं इन लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और आशा करता हूं ये लोग ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे। हम इनके लिए ऊपर भगवान से कामना करेंगे, ऊपर वाले से कामना करेंगे कि वो दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करते रहें और ऐसे ही गरीबों की मदद करते रहें। थैंक यू।